सबसे पहले आईआर सेंसर के बारे में बात कर लेते हैं कि ये कैसे काम करता है। इसमें 2 एलईडी लगी हुई है, एक इसमें इंफ्रारेड ट्रांसमीटर है और दूसरा इंफ्रारेड रिसीवर है। जब इसके पास कोई भी ऑब्जेक्ट आता है तो इसमें ट्रांसमीटर में से इंफ्रारेड निकलती है, वो ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट हो जाती है और वो रिसीवर तक जाती है और ये सिग्नल मोटर ड्राइवर को सेंड कर देता है, जिससे मोटर ड्राइवर डोर को ओपन कर देता है। और जब ऑब्जेक्ट सेकेंड आईआर सेंसर के पास जाता है तो सेम प्रोसेस होता है और इसमें मोटर ड्राइवर डोर को बंद कर देता है।